और देख सकते हैं दोस्तों हमारा स्पिन भी सही तरीके से काम कर रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। हम कैमरे को अंदर नहीं ले जा सकते हैं, इसकी वजह से आपको थोड़ा सा दूर से ही दिखाई दे रहा होगा कि हमारा अच्छे तरीके से काम कर रहा है और वाष्प भी हमारा अच्छे तरीके से काम कर रहा है। आप देख सकते हैं हमने फिर से वाला कैपेसिटर जोड़ करके फिर से हम लोग दबा के चेक कर रहे हैं, तो अब भी सही काम कर रहा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों अगर आपके भी मशीन में सेम ऐसे ही प्रॉब्लम हो तो आप स्वयं इसी प्रकार से वीडियो देख करके खुद ही ठीक कर सकते हैं।